अगर कोई तुम्हें 70 लाख रुपए दे तो तुम क्या करोगे? तुम एक फॉर्च्यूनर खरीद लोगे, साथ में एक स्विफ्ट उठा लाओगे। लेकिन इस आदमी ने 70 लाख रुपए के तो सिर्फ फटाके जला दिए अपनी बरमाला के टाइम पर। तो मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में एक बीजेपी विधायक है राकेश शुक्ला, जिनकी आज हर कोई बात कर रहा है, क्योंकि इनकी टोटल संपत्ति है 61 करोड़ 50 लाख रुपए, जिनका बिजनेस क्रेन से लेकर के बिल्डिंग मटेरियल तक हर जगह फैला हुआ है। अभी कुछ दिन पहले राकेश शुक्ला के बेटे अंजनेश की शादी हुई थी, जिसमें उन्होंने 70 लाख रुपए के तो फटाके जला दिए थे अपने बेटे की बरमाला के टाइम पर। लेकिन इतना कुछ होने के बाद भी ना तो कोई मीडिया वाला विधायक जी से पूछेगा कि भाई प्रदूषण का क्या हो रहा है, ना ये पूछेगा कि भाई आखिर इतना पैसा आ कहां से रहा है। लेकिन अगर यही सेम चीज हमने करी होती तो अब तक हमारी फील्डिंग सेट हो जाती।